अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू विद अनदर व्लॉग। मैं आपका होस्ट मुबशर राजपूत डेली व्लॉग चैनल के साथ। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक बहुत ही स्पेशल और ख़ास जगह पर। आप देख सकते हैं मेरे पीछे, मैं पाकिस्तान के अंदर नहीं हुआ हूँ, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कश्मीर के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर। और मैं वीज़ा लेकर स्पेशल जगह पर आया हूँ आपके लिए वीडियो बनाने। और ये आप मेरे से देख सकते हैं, ये जातलां का जो हेड है, जैसे जगू हेड है हमारा इसराइल मीर के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जातला हैं, ये एक आज़ाद कश्मीर के अंदर आता है। और बहुत प्यारी जगह है यहाँ पर। अगर मैं आपको दिखाऊँ, इतना ज़्यादा रश है, क्राउड है, बहुत मज़े की जगह है। तो चलिए मेरे साथ और अपना जाकर व्लॉग जो है, तो हम अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो नाज़रीन, हम आ चुके हैं जातना ब्रिज के ऊपर। तो ये जो ब्रिज है, ये आज की तारीख का नहीं है, ये कम पे ज़्यादा नहीं तो 120 साल पुराना ब्रिज है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा रश है, दूर दूर से लोग यहाँ पर इस मौसम को एंजॉय करने आते हैं, क्योंकि गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है। और आज दिन है 3 तारीख है आज, और बहुत शदीद गर्मी है। 6वां महीना है, तो जून का महीना लगा हुआ है, बहुत शदीद गर्मी है 2026। ये जो आप ब्रिज देख रहे हैं, ये 1919 यानी कि 1919 के बना हुआ है। 1919 के अंदर जो पुल बनाया गया था। अब मौजूद है नंग्याल हाउस। ये पीछे एक बहुत बड़ी मार्की बनी हुई है, और जहाँ पर नीचे अगर देखें तो रश इस कदर है कि मैं बता नहीं सकता। ये तो बिल्कुल नज़दीक का रश आपको नज़र आ रहा है। इसके अलावा दूर दूर तक ऐसे ही लोग फैले हुए हैं, हत्ता कि जहाँ पर लोग फैमिलीज़ के साथ भी आते हैं। नाज़रीन, मैं जहाँ पर आया था व्लॉग बनाने, तो कितना कि आपको जातला का व्यू दिखा सकूँ कि यहाँ पर कैसे इन्जॉयमेंट होती है, कैसा माहौल कैसा है, पानी कितना आ रहा है, कैसे है, साफ़ है, गंदा है। तो अभी माहौल देख के दिल कर रहा है कि मैं भी इसके अंदर जाऊँ और नहा लूँ। और तो चलते हैं, इसके अंदर चलते हैं, पानी के अंदर जाते हैं नीचे। तो पानी बिल्कुल शीशे की तरह शफाफ़ है। तो जाके इसके अंदर हम भी चुभी चुभी लगाते हैं और ठंडे होके आते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो ये देखें, मतलब मैं नीचे आ गया हूँ, मेरे पीछे आप माहौल देख लें। तो इतना ठंडा पानी है, इतनी खूबसूरत जगह है, आप देख सकते हैं कैसा प्यारी जगह है यार। तो आपके बाद भी कभी ज़िंदगी में टाइम लग गया, अब दूर दूर लोग जाते हैं घूमने फिरने। हमारे ये नज़दीक जातना जो जगह है, इन जातना के अंदर जो हेड बना हुआ है, बहुत ही प्यारी जगह है। पुल के ऊपर लिखा हुआ है कि 1919 के अंदर, यानी कि 1919 के अंदर ये पुल कम्प्लीट हुआ था। 1910 के अंदर बनना स्टार्ट हुआ था, और काफ़ी टाइम लगा था इसको बनने में। ग्रेवी ने इसको पहले बना दिया था, वो मंगला डैम है हमारा, वो इसके बाद में बना था, वो 1960 के अंदर बना था। तो यानी कि आप हजार बता सकते हैं अंग्रेज़ कितने फार्मर थे, कितने एडवांस थे, उन्होंने उस वक्त अभी यहाँ पर वो नहर बना ली हुई थी। तो बात करें जहाँ पर चिल की, तो यहाँ पर चिल का बहुत मज़ा है। तो चलिए चिल करते हैं, बाइक करते हैं, वेदर को देखिए कितना खूबसूरती की जाते हैं। तो दूसरी बात नाज़रीन, यहाँ पर वॉइस जो है वो साथ साथ नहीं बना सकता, क्योंकि इतना ज़्यादा शोर होता है पानी का। तो मैंने आवाज़ इसके ऊपर ऐड कर लिया, यानी कि रिकॉर्डिंग करके लगा रहा हूँ वॉइस। तो वॉइस ओवर कर रहा हूँ। तो बाकी जगह बहुत खूबसूरत है। चलिए बाकी इंशाल्लाह ज़िंदगी में जब भी टाइम मिले, आप भी जहाँ पर आए चिल करें, इंजॉय करें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अगर टाइम मिले तो शेयर भी कर दें। बहुत शुक्रिया।